एक छोटा बंदर एक पेड़ पर खेल रहा है। अपनी हरकतों से चारों ओर खुशी फैला रहा है। बंदर पत्तियों के नरम बिस्तर पर कूदता है। उसके चेहरे पर आश्चर्य और खुशी का भाव है। बंदर दूसरी पेड़ पर चढ़ता है। उसकी छोटी हथेलियां मोटे तने को मजबूती से पकड़े हुए हैं। बंदर एक ऊंची शाखा पर रुकता है, पास में उड़ती एक रंगीन तितली को जिज्ञासा से देखते हुए। बंदर तितली का पीछा करना शुरू करता है, शाखाओं से शाखाओं पर तेजी और उत्साह के साथ कूदता है। बंदर अंततः तितली को अपने हाथों में हल्के से पकड़ता है। उसके चेहरे पर विजय का भाव है। बंदर तितली को हवा में छोड़ता है। उसे उड़ते हुए देखते हुए उसकी आंखों में खुशी और स्वतंत्रता का एहसास होता है।